मैं अभी इस वाटरफॉल के अंदर गया था और मैंने अपना दोस्त भी यहाँ पे फ्लाई किया था। इसका लोकेशन मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, लेकिन यहाँ के फुटेज क्या जबरदस्त आया है बॉस, आप भी देखो। मंजिल तो राह ढूंढ लेते हैं, रास्ते मगर खो जाते हैं। दिल तो पागल है, दिल दीवाना है।